अनबॉक्सिंग करूँगा। पैकेजिंग बढ़िया है, पूरा छोटा सा सामान है, पैकेजिंग बढ़िया सी है करके। इसे कहीं से निकालेंगे, यहाँ से निकालते हैं, ये निकालें यहाँ से। ये रहा, देखिए पीछे देखिए माइक्रो पोर्ट दे रखा है पिन का, ये टाइप सी। अब ये दोनों भाई इसको रस्म में जॉइंट करेंगे। जॉइंट करेंगे, देखिए ये यूएसबी है तो पिन, ये माइक्रो पिन है। अब पीछे ये माइक्रो पिन है यूएसबी, और ये यूएसबी इधर माइक्रो। ये दोनों बहुत हेल्पफुल है, काम आ सकती है कभी भी, इसलिए मैंने ऑर्डर की मंगाई थी। ये यूएसबी वाला है एम्बेयर कंपनी का, इसका तो कोई कंपनी का नाम नहीं है। चलिए वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर भी करना।